अगर आपको लगता है कि ये जानवर कांटे फेंक कर हमला करता है तो आप बहुत बड़ी गलतफहमी में हैं, क्योंकि ऐसा करना इम्पॉसिबल है। दरअसल इस क्यूट से दिखने वाले जानवर का नाम पोर्कपिन है, जो पहाड़ों और सूखे इलाकों में रहता है। इसके कांटों जैसे दिखने वाले बालों को क्विल्स कहा जाता है, जो इसको शिकारियों से बचाता है। इसकी मोटाई हॉस्पिटल में यूज होने वाली नीडल से भी ज्यादा नुकीली होती है और इसके टिप पर हजारों माइक्रोस्कोपिक स्पाइक्स होते हैं, जो किसी फिश हुक की तरह पीछे की ओर मुड़े होते हैं। इन नुकीले कांटों को ये खुद से नहीं फेंकता, बल्कि जब कोई जानवर इसके शरीर से टच होता है तो ये क्विल्स उसकी स्किन में ढंस जाते हैं, और जब वो जानवर बचने के लिए छटपटाता है तो सारे स्पाइक्स फैल जाते हैं और स्किन के अंदर और गहराई तक फंस जाते हैं।